of the seminar. Now I would request webinar's chief patron, Sir B.L. Sharma, who is a retired IAS and has served Indian Army as a commissioned officer for 7 years, fought Indo-Pak Battle of 1965, and has earned several medals. Sir has also worked for UNICEF, UNDP, UN Headquarters, and EEC. He has worked significantly for education of girl child and has been part of many NGOs. Presently, he is president of iBank Society of Rajasthan and also vice president of Bhagwan Mahavir Viklang Seva Samiti. In tamam uplabdhiyon se vibhushit aap jaise mahan vyaktitv ko sunne ka aaj hame avsar milega. Iske liye hum aapka aabhar bhi vyakt karte hain aur aapka swagat karte hain. So, can I start, please? Thank you. Thank you. First of all, I'm grateful to Dr. Seema Agarwal for her very kind words, and also Dr. Charu Goel for a welcome, tracing my history and geography, everything, which I have myself forgotten. I'm grateful to Dr. Rashmi Chaturvedi also, that they involved the entire Kanodia College community for the cause of eye donation. I know you appreciate any social work, but getting more than 125 people already on board when we are starting it and enrolling almost 200 people for this seminar is a great pleasure for us. We feel honored, and I'm grateful to all of you for this facility provided to us. Of course, this facility would not have been available but for all-rounder Dr. C.V. Sharma. He is an old colleague, but these days he is doing yeoman service to the various causes. As Dr. Seemaji just said, he wears many hats, many caps, and he changes according to the occasion. Dr. Saab, thank you very much to you and to your brilliant team, which is doing a yeoman service to us. Ab main aapki izazat ho, to ek PowerPoint presentation ka upyog karna chahunga, jiske madhyam se main aapko bataunga ki hum eye donation mein kya karte hain. Can you see it, please? आपको दिख रहा है? ये बोल दे अनम्यूट कर ले. आपको आई बैंक का प्रेजेंटेशन दिख रहा है? नहीं दिख रहा सर. नहीं दिख रहा? ओके. दिख रहा है? ओके. अभी आया आपके स्क्रीन पे? यस सर. कैन यू सी फुल स्क्रीन नाउ? थैंक यू वेरी मच. नाउ वी कैन सी. साथियों, मैं आपको एक स्लाइड दिखाऊंगा. आपको ऐसा लग रहा होगा कि स्लाइड पे मैं कुछ लिखना भूल गया हूं, और मैं आपको इतने अच्छे काम के लिए ये काली स्लाइड क्यों दिखा रहा हूं. इस काली स्लाइड को दिखाने के पीछे मेरा मकसद है, दुनिया में लाखों व्यक्ति ऐसे हैं जो जब सोते हैं या जगते हैं, उठते हैं या बैठते हैं, उनको सिर्फ और सिर्फ काला ही काला दिखता है. उनके जीवन में जो उजाला होना चाहिए, उस उजाले से वो महरूम है, और खुदा की दी हुई इनायतों से वो उतने खुशी नहीं है जितने आप और हम सब हैं. मैं जिक्र कर रहा हूं उन व्यक्तियों का जो किसी न किसी कारण से नेत्र ज्योति खो चुके हैं. एंड आई एम रेफरिंग टू पीपल कॉर्नियल ब्लाइंड पीपल. इन द वर्ल्ड देयर आर मिलियंस ऑफ पीपल हु आर कॉर्नियल ब्लाइंड एंड हु आर लुकिंग फॉरवर्ड टू रिसीव a donation of eye so that they can see this beautiful world. A few energetic people in the year 2002 decided to form iBank Society of Rajasthan with a simple mission to remove corneal blindness and make eye donation a
कम्युनिटी मूवमेंट, हमने संकल्प ये लिया है, हमने मिशन ये बनाया है कि राजस्थान में कॉर्नियल ब्लाइंडनेस को दूर करेंगे और नेत्रदान को एक सामाजिक आंदोलन बनाएंगे। पूरे राजस्थान बहुत बड़ी जगह है, उसको कवर करने के लिए हमने दूर दराज इलाकों में अपने चैप्टर्स खोल रखे हैं, अपने कलेक्शन सेंटर्स बना रखे हैं जो आपके स्क्रीन पर हैं। जयपुर के अलावा अजमेर है, उदयपुर है, भीलवाड़ा, जोधपुर, कोटा, अलवर, पाली, बूंदी और अभी हमने झालावाड़ भी, जो सबसे नीचे है, वो भी हमने जोड़ा है। इस तरह से हम कोशिश ये करते हैं कि हम दूर दराज जगहों में जाकर और अपने कार्यक्रम को फैलाएं। आप ये सोच रहे होंगे कि आई बैंक का काम होता क्या है। मैं आपको मोटे मोटे आई बैंक के चरणों से अवगत कराना चाहता हूँ। सबसे पहले हम आई नेत्रदान के बारे में जागरूकता उत्पन्न करते हैं। जैसे मैं आपसे बात करके आप लोगों को आई डोनेशन के बारे में अवेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ। इसके कई माध्यम हैं, एक माध्यम वो है जो हम आपसे काम ले रहे हैं। अगर जनता जागरूक है कि नेत्रदान करना एक परोपकारी काम है और नेत्रदान करने से, एक आदमियों के नेत्रदान करने से दो आदमियों के जीवन में उजाला आ सकता है, तो हमको ज़्यादा से ज़्यादा नेत्रदान प्राप्त होंगे। ये नेत्रदान दो जगह से प्राप्त हो सकते हैं। पहला, अस्पताल से, जिसको हम हॉस्पिटल कॉर्निया रिट्रीवल कार्यक्रम कहते हैं, और दूसरा स्वैच्छिक नेत्रदान, जिसे हम वॉलंटरी प्रोग्राम कहते हैं। आप घर से टेलीफोन करते हैं कि मेरे परिजनों की मृत्यु हो गई है, आप आके नेत्रदान करा लीजिएगा, उसको हम स्वैच्छिक वॉलंटरी नेत्रदान कहते हैं। उसके बाद में ये हमारे हेडक्वार्टर में कॉर्निया को प्रोसेसिंग किया जाता है, तैयार किया जाता है दूसरे व्यक्तियों के आँख में लगाने के लिए, और उसके बाद इसको हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं अलग अलग डॉक्टर्स को, सरकारी अस्पताल में और निजी अस्पतालों में देने के लिए। आप सोच रहे होंगे मैं बार बार कॉर्निया का जिक्र करता हूँ, कॉर्निया चीज क्या है? साथियों, कॉर्निया अपनी आँख के सबसे आगे की वो परत है जो बिल्कुल पानी की जैसे सफेद है, जिसको हम देख तो नहीं सकते पर जिसके माध्यम से हम देखते हैं। जैसे आपकी घड़ी का डायल होता है, अगर घड़ी का डायल टूट जाएगा तो आप घड़ी में टाइम नहीं देख पाएंगे। इसी तरह से अगर ये कॉर्निया किसी तरह से खराब हो गया तो हम कॉर्निया की वजह से आंखों के अंदर जाने वाली रोशनी जाती नहीं है, हम देख नहीं पाते। ये देखिएगा, ये दूसरी पिक्चर जो है जिसको मैं एनसर्कल कर रहा हूँ, वो ह्यूमन कॉर्निया है, असली कॉर्निया है जो हम आँख में से लेते हैं, और इसी कॉर्निया को हम दूसरे व्यक्ति की आँख पे प्रत्यारोपित करके उसको हम नज़र देने का प्रयास करते हैं। कॉर्नियल ब्लाइंडनेस होती क्या है? कॉर्नियल ब्लाइंडनेस, अगर ये बाहर की परत जिसको मैंने बताया वो किसी भी तरह से खराब हो जाए, चोट लगने से, संक्रमण से या किसी भी तरह से, तो उस आदमी को दिखना बंद हो जाता है, इसको हम कॉर्नियल ब्लाइंडनेस कहते हैं। एक व्यक्ति जो देख नहीं सकता है, जो अंधता से पीड़ित है, वो कई कारणों से हो सकता है, लेकिन कॉर्नियल ब्लाइंडनेस नंबर दो कारण है विश्व में जो आपको अंधापन देती है। इसके कई कारण हैं, पहला चोट लगने से, दूसरा न्यूट्रिशन खराब होने से, या कोई संक्रमण हुआ है उससे है, या कोई रासायनिक दुर्घटना के आप शिकार हो चुके हैं। कईयों को जन्मजात विकार से भी कॉर्नियल ब्लाइंडनेस होती है, और कई बार ऑपरेशन के बाद की जो जटिलताएं हैं उसकी वजह से भी ये हो जाता है। अब आप सोचते होंगे हम नेत्रदान की बार बार बात कर रहे हैं, व्हाट इज आई डोनेशन? फ्रेंड्स, नेत्रदान का सिंपल मतलब यह है, अपने कॉर्निया को दान करके किसी व्यक्ति के दुनिया में रोशनी लाना। एक मृत व्यक्ति अगर कॉर्निया देता है तो आप ये मान के चलिए वो ता जिंदगी जिंदा रहता है। मृत्यु के बाद अगर आपको जिंदा रहना है तो कॉर्निया का दान दीजिए। जैसे वो लाइफ बॉय, वो LIC वाले बोलते हैं ना, जीवन के अंत भी, जीवन के बाद भी। हम आपकी आंख को जीवन के बाद भी जिंदा रखते हैं, दूसरे को रोशनी देने का काम कराते हैं। आप अगर दान नहीं करेंगे तो आप क्या करेंगे? आप उसको या तो जला देंगे या आप उसको दफना देंगे। ये दो मोती हैं जिनका उपयोग
निरंतर हो सकता है, आप क्यों जलाना चाहते हैं इसको, क्यों दफनाना चाहते हैं आप इसको? आप इसको बचाकर दो आदमियों को जीवन दान दे सकते हैं। यही हम चेतना और यही अवेयरनेस हम सब में पहुंचाने की कोशिश करते हैं। आप सोचते होंगे क्या आवश्यकता है नेत्रदान की। देखिए मोटे मोटे आंकड़े मैं आपको दिखा रहा हूँ। भारत में करीब 2.5 लाख आदमी हैं जो नेत्रदान का इंतजार कर रहे हैं। 3 लाख से ज़्यादा कॉर्नियल ब्लाइंड हैं। राजस्थान में हर साल 1200 से 1500 ट्रांसप्लांट होते हैं, जबकि जरूरत बहुत हजार की है। भारत में करीब 150 आई बैंक चलते हैं। राजस्थान में करीब 6 आई बैंक हैं। सबसे बड़ा आई बैंक आपका आई बैंक सोसाइटी ऑफ राजस्थान है। कौन कौन नेत्रदान कर सकता है? 2 साल से 80 साल का कोई भी व्यक्ति नेत्रदान कर सकता है। आदमी कर सकता है, औरत कर सकती है, सभी धर्म के व्यक्ति कर सकते हैं। कोई इसमें भेदभाव नहीं है, न जाति का है, न पंथ का है, न रंग का है। जो व्यक्ति इच्छा शक्ति रखता है मानवता की सेवा करने की, वो नेत्रदान कर सकता है। नेत्रदान सर्जरी की बात भी हो सकती है। आप पूछते हैं कि मेरा कैटरेक्ट का ऑपरेशन हुआ है, क्या मैं कर सकता हूँ? आप करा सकते हैं। मधुमेह डायबिटीज के पेशेंट भी नेत्रदान कर सकते हैं। पर कुछ व्यक्ति हैं जो नेत्रदान नहीं कर सकते, जिनका हम नेत्र नहीं लेते हैं। जैसे कोई एड्स का मरीज है, सेप्टिसीमिया, पीलिया, टेटिनस, सिफिलिस, रेबीज, हेपेटाइटिस बी और वीडी आदि, इनसे जो आदमी ग्रसित है वो अगर स्वस्थ भी है तो उसका कॉर्निया हम नहीं लेते हैं, क्योंकि उनका कॉर्निया लेने से ये बीमारी दूसरे आदमी में जो नया कॉर्निया लेगा उसमें चली जाती है। नेत्रदान एक बहुत ही सरल प्रक्रिया है। आप अगर हमें टेलीफोन करेंगे तो हमारा आदमी टेक्नीशियन तुरंत आएगा और 20 मिनट के अंदर अंदर हम नेत्रदान को निकाल लेते हैं, कॉर्निया निकाल लेते हैं। हम नेत्रदान व्यक्ति की मृत्यु के 6 घंटे और सर्दियों में 8 घंटे के अंदर अंदर कर लेते हैं, कर सकते हैं। नेत्रदान के लिए सबसे जरूरी चीज यह है कि आपको परिवार के व्यक्तियों को जो मरणोपरांत है उनके नेत्रदान करने की सहमति हमको देनी पड़ेगी। अगर मरने वाले व्यक्ति ने मरने से पहले कोई प्रतिज्ञा पत्र भी भर रखा है, प्लेज फॉर्म जो हम भरवाते हैं जिसका मैं सबसे अंत में जिक्र करूंगा, तो वो प्लेज फॉर्म भरने के बावजूद भी हमारे कानून के हिसाब से ये आवश्यक है कि जो उसके परिजन हैं उनकी स्वीकृति लेकर ही हम नेत्रदान कर सकते हैं। ये आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, किसी भी सूरत में कॉर्निया न खरीदा जा सकता है, न बेचा जा सकता है, न हम डोनर को कॉर्निया लेने का पैसा देते हैं और न ट्रांसप्लांट करने वाले को हम पैसा लेते हैं। नेत्रदान जैसे मैंने आपको बताया, हमारा टेक्नीशियन पहुंच के 15-20 मिनट में कर लेगा। आपका चेहरा बिल्कुल वैसा का वैसा रहेगा, किसी भी वजह से चेहरा विकृत नहीं होगा। और अगर आपको ये पता नहीं है कि इनका नेत्रदान हुआ है तो आप उनकी शक्ल को देख करके ये पता भी नहीं लगा सकते हैं कि कोई व्यक्ति आकर के इनका नेत्र में से कॉर्निया निकाल के ले गया है। व्यक्ति की हालत में कोई फर्क नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ आपको एक टेलीफोन करना है नीचे लिखे हुए नंबर के ऊपर। आई बैंक सोसाइटी ऑफ राजस्थान का टेक्नीशियन तुरंत आपके घर पहुंचेगा और आपकी इच्छा पूर्ति के अनुसार नेत्रदान कर लेगा। अब तक हमने क्या किया है थोड़ा सा मैं आपसे वो भी शेयर करना चाहूँगा। हमने 18 साल का सफ़र पूरा कर लिया है और इस 18 साल के सफ़र के अंदर हमने अब तक करीब 13,678 कॉर्निया, अभी करीब 14,000 का नंबर हो गया है, 14,000 कॉर्निया हम प्राप्त कर चुके हैं। इतने कॉर्निया हम दान में ले चुके हैं और उनमें से करीब 8,700 व्यक्तियों को कॉर्निया लगाकर उनको ये खूबसूरत संसार देखने का एक मौका हम दे चुके हैं। और अगर परिवार के सदस्यों की आप बात करें तो करीब 43,000 पीपल have been benefited with this act of corneal transplant. They have received happiness in their life, which I think is a very big number. We are not only doing corneal transplant for people in Rajasthan.
in addition to supplying cornea in Rajasthan to government hospitals, which is free of cost, and to private hospitals, friends, you will be happy to know, we are supplying cornea to 10 states of India. And in those 10 states, we are supplying about 74 doctors we are serving. You can make an assessment what your eye bank in Jaipur is doing for Rajasthan and for corona blind people in India altogether. Now you must be wondering, hum aapse kyon baat kar rahe hain? Aap soch rahe honge hamara kaam yahan padhna hai, degree lena hai, humko eye donation ke bare mein kyon bataya ja raha hai? Sathiyon, aap hamare bahut bade ambassador hain. Aap hamare bahut bade saath dene wale vyakti hain. अगर आपको नेत्रदान के बारे में जानकारी है तो मैं मान के चलता हूँ कि आप हमारे सबसे बड़े सहयोगी बनेंगे. पहला आप ये कर सकते हैं कि नेत्रदान कराने की शपथ ले सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं प्लेजिंग योर आईज. प्लेजिंग योर आईज मीन्स यू कैन फिल अप ए प्लेज फॉर्म टुडे, बट यू कैन नॉट डोनेट टुडे. वी विल हैव टू वेट टिल द फाइनल डे कम्स व्हेन यू वांट टू डिपार्ट फ्रॉम दिस वर्ल्ड. दैट डे ओनली this pledge of yours can be encashed. That too, again, as I told you, with the permission of your next of kin. You can become a friend. We call you Jyoti Mitra. Jyoti, jo aankhon mein hoti hai, jise hum duniya dekhte hain, you can become a Jyoti Mitra and help propagate the cause of eye donation. Aur aap Jyoti Mitra ban sakte hain, college ke principal hain, college ke lecturer hain, college mein student hain, koi part-time worker hain, किसी इंडस्ट्री में काम करते हैं, आप ज्योति मित्र बन सकते हैं. अपना काम करते रहिएगा, पर जब भी आपको समय मिले मित्रों से, परिवार के सदस्यों से, आप आई डोनेशन के बारे में जिक्र करिएगा, बात करिएगा, उनको प्रेरित करिएगा कि आप अगर आई डोनेशन करते हैं तो समाज में कितना बड़ा योगदान आप देंगे. आप अगर इसको अपनाते हैं तो आप अपने काम के साथ साथ एक बहुत भला काम भी आप करते रहेंगे, और आपको मालूम होगा, आपको खुद को एहसास होगा कि कितना अच्छा सुकून, कितनी अच्छी एक शांति आपको खुद को मिलती है. और खुदा ने खास्ता अगर परिवार में कोई आपको छोड़ के जाता है तो जरूर जरूर उनका नेत्रदान कराइएगा, और नेत्रदान को अपने परिवार की परंपरा बनाइएगा. और नेत्रदान कराने के लिए, जैसे मैंने पहले बताया, हमको इनमें से किसी भी एक नंबर पे आप हमें कॉल करिएगा, हम तुरंत आपके पास आएंगे और आपका नेत्रदान में सहयोग करेंगे, आपका आभार प्रदर्शित करेंगे. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. मैं इसके साथ आपको स्क्रीन के ऊपर थोड़ी देर में बता देंगे, आप शपथ ले सकते हैं नेत्रदान कराने की, जो जिसके लिए हमारे पास लिंक है, वो लिंक हम आपको उपलब्ध करा देंगे कॉलेज के अंदर, और उस लिंक के माध्यम से आप अभी नेत्रदान कराने का प्रतिज्ञा पत्र भर सकते हैं. मैं इसके साथ सबसे उम्मीद करता हूं कि आप जब भी अपने परिजनों से मिलेंगे, अपने परिवार वालों से मिलेंगे, नेत्रदान के प्रति उनको प्रोत्साहित करते रहेंगे, और अगर आप ज्योति मित्र बन के हमारा साथ देंगे, हम आपके तहे दिल से आभारी होंगे. आपने आज बात करने का मुझे मौका दिया, मैं तहे दिल से आपका शुक्रगुजार हूँ. बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू वेरी मच. आंखों को कभी मिटने ना दें, जीवन के पश्चात भी इन्हें जीने दें, ये नेत्रदान से ही संभव है.